रोज़मर्रा के जो हमारे काम होते हैं, घर की जो लेडीज़ होती है वो उन कामों को डेली करती है और काम इतने ज़्यादा होते हैं क्योंकि बच्चे, घर परिवार सारे काम देखने होते हैं, अकेले सँभालने होते हैं, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा वो थक जाती हैं। हम लेडीज़ जो भी हैं, घर के सारे काम करती हैं और काम करके इतना थक जाती है, खुद के लिए कोई टाइम नहीं मिल पाता। तो इसी काम को जल्दी और शॉर्टकट करने के लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो इस वीडियो में आपको दिखाऊँगी, जो आपके लिए यूज़फुल होगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। पहला टिप है, जैसे हम लोग सर्फ़ के पैकेट खाली करते हैं, डब्बे में दूसरे बॉक्स में डाल देते हैं। कई बार होता है कि हम सारा पैकेट एक साथ नहीं खाली करते हैं और थोड़ा बहुत हम रख देते हैं अलग से। और अगर हमें पैकेट में ही ऐसे रखना है तो हम इसे खुला तो बिल्कुल नहीं रख सकते हैं क्योंकि ये ख़राब हो जाएगा, पानी पड़ जाएगा या किसी भी तरीके से ये ख़राब हो जाता है, डलियाँ बन जाती हैं। तो इसके लिए अगर हमें उसी टाइम पे हमें कुछ ऐसा नहीं मिल रहा जिससे हम इसको बाँध सकें या रबर बैंड या सामने कुछ नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे, रैपर का जो ऊपर का साइड हमने काटा हुआ है उसी से हम इसको अच्छे से बाँध लेंगे और इसमें ज़्यादा टाइट गाँठ नहीं लगानी है और ये खुलेगा नहीं, क्योंकि एक ही गाँठ भी मैंने इसमें लगाई है तो बिल्कुल टाइट रहेगा। जब आप खोलोगे दोबारा तभी खुलेगा, वैसे ये नहीं खुलेगा और इससे आपका सर्फ भी खराब नहीं होगा और ये टिप भी काफ़ी यूज़फुल है अगर आस-पास कुछ नहीं है तो। नेक्स्ट भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, जैसे कई बार होता है हम लोग मार्केट से सब्ज़ी लेकर आते हैं और पॉलीथीन होती है कि उसमें बहुत टाइट गाँठ लगी होती है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम इसको फाड़ देते हैं या काट देते हैं। इससे क्या होता है, पॉलीथीन ख़राब हो जाती है, दोबारा हम इसको बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते। तो हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, हमें गाँठ इस तरह से खोलनी है, जो दोनों गाँठ लगे वाली साइड होती है इनको पतला-पतला ऐसे घुमा लेना है। अपोज़िट साइड में इसको घुमा लेंगे, ये देखिए ऐसे। और इस तरीके से आप अगर ऐसे आप इसे घुमा के पॉलीथीन खोलोगे तो चाहे कितनी भी टाइट इसमें गाँठ लगी है, एकदम से लूज़ हो जाएगी और पैकेट पूरा का पूरा अच्छे से खुल जाएगा और ये पॉलीथीन बिल्कुल बर्बाद नहीं होगी, क्योंकि पॉलीथीन भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है, सभी को पता है। हर तरीके से हम इनको यूज़ में ले सकते हैं, ये देखिए। इस तरह से इसमें गाँठ भी खुल गई और पॉलीथीन भी मैं दोबारा रीयूज़ कर सकती हूँ। उम्मीद करती हूँ ये टिप आपके लिए यूज़फुल होगा। अगला है, जैसे धनिया एक ऐसी सब्ज़ी है जो एकदम से ख़राब हो जाता है, थोड़ा-सा पानी लगे या थोड़ा-सा खुला रह जाए तो एकदम से मुरझा जाता है या गल जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, धनिया को पहले अच्छे से साफ़ कर लेंगे और अगर इसको आप धो रहे हो पहले तो इसको धो के अच्छे से सुखा लेना कि इसमें एक बूँद भी पानी की ना हो। और मैंने इसको धोया नहीं है, मैंने इसको खाली इसको साफ़ कर लिया है और इसकी डंडियाँ तोड़ के मैंने इसको ऐसे ही रख दिया है, इसको धोया नहीं है। और इसको मैंने, जैसे ऐसी कोई टिफ़िन आपके पास एक्स्ट्रा होगा तो आप उसमें नीचे टिश्यू पेपर बिछा के ऊपर से इसमें एक टिश्यू पेपर और रख दीजिए और जिससे क्या होगा ना, जिसमें पानी नहीं बनेगा और ये ख़राब नहीं होगा और काफ़ी टाइम तक ये चल जाएगा, क्योंकि टिश्यू पेपर जो है इसमें पानी जो भी होगा वो सोख लेगा और इससे धनिया काफ़ी टाइम तक बिल्कुल फ्रेश बना रहता है। और जब भी आपको सब्ज़ी में डालना है, इसको यूज़ करना है, तो आप इसको धो लीजिए और उसको कट करके आप अपनी सब्ज़ी में डाल सकते हैं। और ये एयर टाइट है बॉक्स, तो इसमें तो वैसे भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि ये लंच बॉक्स है, ये नया ही रखा था और बच्चे यूज़ नहीं करते, तो मैंने इस तरह से इसको भी यूज़ कर लिया है और ये टिप भी काफ़ी यूज़फुल है। नेक्स्ट टिप है, जैसे वॉश बेसिन में ऐसे ना पानी रुक जाता है और धीरे-धीरे जाता है, तो कई बार क्या होता है ना, इसमें नीचे पाइप में कुछ फँस जाता है, तो इसके मारे ये अटक-अटक के चलता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम एक गिलास ले लेंगे जो इसके मुँह के बराबर हो, छोटा मुँह वाला हो, जो वॉश बेसिन के मुँह पर आ जाए, उससे हम प्रेस करेंगे इसको, तो इसमें एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा और जिससे जो पाइप जो होती है उसमें अगर कुछ फँसा है तो वो नीचे चला जाएगा और इससे एकदम जो ब्लॉकेज है वो खुल जाएगा। और ये देखिए, ये किचन में ये बहुत यूज़ में आने वाली टिप है। अगला है, जैसे सर्दियाँ आ गई हैं तो अब कंबल भी निकल जाएँगे, तो कंबल को छोटी फ़ोल्ड करने का एक आसान तरीका आपको बताऊँगी। हल्का-सा एक साइड में कंबल को उल्टी तरफ फ़ोल्ड कर लेना है, फिर इसको सीधा कर लेंगे ऐसे पलटा के। देखिए, एक साइड से मैंने इसको छोटा फ़ोल्ड करा हुआ है और ऐसे तह बनाएँगे जिस तरह से मैं बना रही हूँ। अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो एक बार आप दोबारा से इस पीछे जाके देख लीजिएगा। और इस तरह से अगर आप फ़ोल्ड बनाते हैं तो जो बड़े-बड़े कंबल भी हैं वो बहुत कम स्पेस आपका लेंगे, क्योंकि सर्दियों में बहुत ज़्यादा स्पेस लेती हैं चीज़ें, कंबल हैं, गरम कपड़े हैं, बहुत ज़्यादा ही स्पेस घेरते हैं। तो अगर इस ट्रिक से हम बड़ी-बड़ी चीज़ों को फ़ोल्ड करते हैं तो इससे काफ़ी हद तक हमारा स्पेस जो है बच जाता है और कम स्पेस में हम ज़्यादा चीज़ें रख सकते हैं और ऑर्गेनाइज़ लगता है, अच्छा लगता है। और अब चाहे आप इस कंबल को अ, अपने पिलो के साइड में भी रख लेंगे तो बिल्कुल भी खुलेगा भी नहीं और बहुत अच्छे से पैक हो जाएगा और जगह इससे बहुत कम
आपकी यूज़ होगी, ये देखिए। और ये देखने में भी अच्छा लग रहा है। आप इसको पिलो की तरह भी दिन भर यूज़ कर सकते हैं, शाम को मर्ज़ी चाहें आप इसको ओढ़ लीजिए, और ये टिप भी काफ़ी यूज़फुल है। नेक्स्ट है, जैसे चाय तो हम लोग पीते हैं, चाय की पत्ती को हम फेंक देते हैं। बहुत लोग बहुत सी तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं और करते भी हैं। तो इसका एक यूज़ ये भी है, जैसे चाय पत्ती को छान कर इसको वॉश बेसिन में ऐसे हम डाल लेंगे, और इसमें डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसको पूरे हाथों से इसको हल्के-हल्के रब कर लेंगे वॉश बेसिन में। पूरी तरह से ऐसे हाथों से फैला लेंगे। उसके बाद इसमें जो स्कॉच ब्राइट होता है उससे, या कोई भी आपके पास स्क्रबर है, उससे हल्के-हल्के से आप इसको पूरे चारों तरफ फैला लीजिए। हल्का-हल्का रगड़ना है, रगड़ना ज़्यादा नहीं है, बस हल्का-हल्का आप इसको फैलाते जाइए, और आप देखेंगे कि इससे ना एकदम से क्लीन हो जाता है सिंक आपका, और चाय पत्ती भी यूज़ हो जाती है इसी तरीके से। और ये देखना आप, थोड़ी देर में इसको सिर्फ मैं पानी से साफ़ करूँगी। मैंने इसमें कुछ साबुन नहीं लगाया, कुछ भी नहीं लगाया है, और अभी बस थोड़ी देर रगड़ने से ही ये साफ़ हो जाता है। और जब धो लेंगे आप इसको, तो उसके बाद इसको एक सूखा कपड़ा मार दीजिए, और बिल्कुल चिकनाई नहीं रहती है इसमें, और एकदम से गंदगी साफ़ हो जाती है, और सिंक में ना इस तरह से चमक भी आ जाती है। जब भी आप चाय बना रहे हों तो चाय पत्ती को ऐसे यूज़ कर सकते हैं। फेंकने से बढ़िया है कि आप इसको ऐसे यूज़ कर लीजिए, और क्लीनिंग भी हो जाएगी, और चीज़ बर्बाद भी नहीं होगी, और एक्स्ट्रा क्लीनिंग के लिए जो आप एक्स्ट्रा चीज़ें लाते हैं उसका थोड़ा बहुत पैसा भी बच जाएगा। ये देखिए, सारा कुछ साफ़ हो गया है, और एक अलग सी शाइन आपको दिख भी रही होगी। और ये देखिए पूरा साफ़ हो गया है। अब इसको थोड़ा-सा मैं साफ़ कर लूँगी, और बिल्कुल ये चमक जाएगा। ये देखिए, मैंने सिर्फ़ कपड़ा मारा है, क्योंकि रात को धोने के बाद इसमें एक कपड़ा मार देना चाहिए, क्योंकि कीड़े-मकोड़े जो होते हैं पानी से फिर ऊपर की तरफ ही आते हैं। ये सूखा रहेगा, और सिंक को आप ढक के रख देंगे तो बिल्कुल भी गंदगी नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ ये टिप एंड ट्रिक आपको पसंद आएगी, और आपके काम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, और इसी तरह के नए-नए वीडियो लेके आपके सामने आती रहूँगी। जो टिप मेरे को पसंद आती है वही मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ, और इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।